Hello, my friends. So once again, welcome you all in this brand new video. And in this particular podcast, we'll talk about one more topic with respect to MS Law CET 5 years program. And yes, guys, today we have Rithvij Ranjan, and he scored 120 out of 150 marks. Congratulations to him, and scored very good marks. And definitely, jo inka sapna tha, as in each particular video of mine, I say you should target 120 plus, right? So one more topper with 120 marks out of 150 in MS Law CET 5 years. So hi Rithvij, how are you? Hello sir, I'm fine. Okay, right now Rithvij, what are you feeling? Sir, right now I feel sir proud and privileged that I'm able to connect with that platform which helped me so much in my preparation, and I secured good marks also. So I'm thankful to Manuver Education. Okay, so basically might be you have some steps in your mind, I will go in this preparation this way, might be I have some strategies according to 120 days preparation or whatever. So when you joined the Manuver? Sir, I joined 3 or 4 months back, sir. Basically, so, I was preparing for CLAT exam. Okay, so basically means 60 to 70 days of your preparation, right? Yes, sir. Okay. Yes, sir. And before that, priorly, have you started the preparation? Have you gone through the syllabus? Yes, sir. Sir, okay. I had prepared for CLAT and other law entrance also. So I heard about MHCET and the GLC and ILS. So I tried in this also. So basically, if we talk about any two colleges, the top two colleges, GLC or yes. ILS, which one you will prefer? Yes. Sir, probably, sir, most probably GLC only, because that is sir, oldest law school, and so many sir great alumni also are from that college. It's a big name, sir. So GLC. GLC will be your first preference, right? Yes. So might be yes, CAP sir. Process already started. Okay, so aapne yes, register bhi yes. kiya hoga, and I think aapne first preference jo hai wo GLC ko hi diya hoga. Definitely. Yes. Sir. Right. Yes, sir. Yes. And definitely you will get that particular seat. A GLC hona hi chahiye. Why? And each particular student, okay, jitne bhi mere students hain, main sabko yahi kehta hoon. If you are preparing for MH Law CET exam, then GLC आपका first preference होना ही चाहिए, और उसके लिए आपको 120 के आसपास तो score होना ही चाहिए. Okay, so you got 120. Definitely आप भी बहुत खुश रहोगे, family भी काफी खुश रहेगी कि हाँ काफी अच्छा कॉलेज मिल रहा है, क्योंकि fee structure भी बहुत कम होने वाली है उसकी. Yes, right? Okay, so dear, preparation की strategy की अगर बात करें, so क्या प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी में क्या ऐसा अलग मिला आपको? बिकॉज यू आर प्रिपेयरिंग फॉर, यू ऑलरेडी प्रिपेयर्ड फॉर वेरियस लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स, एंड एमएच लॉ सीईटी के लिए भी प्रिपरेशन करना था, एंड देन यू जॉइन द मैनुअर. सो मैनुअर ने क्या सपोर्ट किया है आपको? व्हाट यू फाइंड डिफरेंट स्ट्रेटेजी हियर? यस सर, दैट समराइज्ड वीडियोस व्हिच सर कवर्ड ऑल द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एंड द प्रीवियस ईयर टाइप्स क्वेश्चंस व्हिच वर फ्रीक्वेंटली आस्क्ड सर, दैट हेल्प्ड मी अ लॉट. एंड sir, almost all the videos helped me a lot. That strategy, sir, it was very similar. It was very helpful. Okay. And as we got the update with respect to other CET exams, ki yes, syllabus jo hai, wo to same hi hone wala hai, but jo pattern hai, wo suddenly change ho raha hai. Okay, so we found the jumbled pattern in the MH Law CET exams as well. So other CET ke bare mein jaise hume pata chala ki jumbled pattern aa sakta hai. So us samay क्या चल रहा था माइंड में? सडनली पेपर पैटर्न चेंज हो सकता है, जंबल पैटर्न आ सकता है, इवन वी आल्सो चेंज अवर मॉक टेस्ट, जंबल पैटर्न में हमने चेंज कर दिया ताकि स्टूडेंट्स को डिफिकल्टी ना आ पाए. ओके, एक कंप्लीट जो रिप्लिका होती है, मॉक टेस्ट किसे कहते हैं, वो एग्जाम की रिप्लिका आपको मिल सके. सो दैट्स व्हाई वी आल्सो चेंज टू द जंबल पैटर्न. सो माइट बी वो जंबल पैटर्न ने कुछ हेल्प किया आपका? यस सर, क्योंकि सर जब पैटर्न चेंज हुआ था तो एक माइंडसेट पहले से हो गया था कि सर अलग पैटर्न है तो कुछ अलग तैयारी करनी पड़ेगी, मतलब कि अलग स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी. और वो क्लैट का भी पैटर्न चेंज हुआ था तो उसलिए भी माइंडसेट पहले से बना हुआ था, इसलिए जो जंबल सर जो फिर जो पैटर्न हो गया जो मॉक टेस्ट में आप लोगों ने कर दिया, वो उससे सर मैंने 2-3 मॉक टेस्ट दिए सर, अच्छे गए थे बहुत. सो फर्स्ट जैसे आइडिया मिल गया. यस सर. तो फर्स्ट जैसे आप मॉक टेस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे, राइट, माइट बी इन फर्स्ट मॉक टेस्ट यू गॉट लोअर स्कोर, देन शायद आपने आगे और प्रिपरेशन किया, उसमें और अच्छे मार्क्स मिले, देन मूव टू द थर्ड मॉक टेस्ट, राइट. सो कैसा एक्सपीरियंस रहा आपको विद रिस्पेक्ट टू दैट जंबल पैटर्न मॉक टेस्ट? सर जंबल पैटर्न में सर यही था कि जैसे
पहले में तो थोड़े कम स्कोर आए थे, उसके बाद वही जो रिवीजन करने के बाद जो वीडियोस थे उससे, चाहे अपने बुक से रिवीजन करने के बाद दूसरे पे आए, तो पहले मॉक टेस्ट से जो भी जो उसमें गलतियां हुई उसको ध्यान में रखते हुए सर कि वो गलती है अगली बार ना हो, और उसी पैटर्न पे फिर मैंने मॉक टेस्ट दिया तो थोड़ा इम्प्रूव हुआ, फिर अगली बार और थोड़ा इम्प्रूव हुआ उससे बहुत सर, और फिर उसी से वैसा ही एग्जाम में भी आ गया तो अच्छे से उसको कैरी आउट हो गया। Great. So basically, if I talk about your journey with respect to the preparation, आप कैसे summarize करोगे उसको? मतलब आपने कैसे preparation start किया था? क्या आपने motivations कहाँ से gather किया? Motivations to score 120 marks out of 150. And yes, definitely guys, motivation हर एक के life में होता है. आपने भी कहीं से, आपको भी कहीं से motivation मिला होगा to become a lawyer and to prepare for the next law CT exam. आपने लॉ सीखने के बारे में कहाँ कुछ देखा, तो कुछ तो आइडियाज होगी, इसे आप कैसे समराइज करोगे? सर, तो 12th पास आउट करने के बाद तो सर ऐसे कोई पहले से डिसाइडेड था नहीं कि लॉ में जाना है, लेकिन जैसे ड्रॉप आउट था ये मेरा, ड्रॉप ईयर था मेरा ये दूसरा साल था, तो मैंने पिछले साल डिसाइड किया कुछ एग्जाम्स देने के बाद, अदर स्ट्रीम्स के, साइंस स्ट्रीम का था मैं, तो उसके एग्जाम देने के बाद मुझे ये भी लगा कि और भी स्ट्रीम्स में ट्राई करना चाहिए, तो लॉ स्ट्रीम मुझे अच्छा लगा, और उसमें धीरे धीरे फिर पता चला कि क्लैट एग्जाम होता है, MHCET एग्जाम होता है, तो क्लैट के ही सिलेबस से उसको प्रिपेयर करने से ही MHCET का भी हो जाता है, तो लेकिन जब MHCET के कॉलेजेस के बारे में पता चला, GLC और LS के बारे में, तो उससे बहुत इंस्पिरेशन मिला, और एक और था कि थोड़ा OMS स्टूडेंट्स को ज़्यादा थोड़ा मेहनत करनी पड़ती है, तो वो एक बहुत बड़ा मोटिवेशन था कि अगर सीट्स मिलनी है तो मेहनत करनी पड़ेगी, और 120 मार्क्स आ गए सर, पेपर भी थोड़ा इस बार इजी आया था। So that's why I'm saying to every student guys, 120 marks अगर आप लाओगे, 120 plus का score करोगे, definitely OMS हो, MS हो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, but yes, आपकी ड्रीम कॉलेज जो है वो आपको मिल सकती है. When you will score around 120 marks. Okay, so today we have Ritviz Ranjan and he's sharing all his experiences with us. So Ritviz, GLC Mumbai, right? यस सर, सिर्फ जीएलसी मुंबई के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे और यू आर नो थिंकिंग अबाउट सम सर, अदर कॉलेज? ILS, आईएलएस. GLC एंड ILS सर, ओके, व्हाई दीज टू ओनली? बिकॉज सर क्योंकि इन लोग का ब्रांड वैल्यू सर बहुत बड़ा है, ILS और GLC से एल्यूमनाई बहुत अच्छे हैं, और लोकेशन वाइज भी दोनों अच्छे हैं सर, और जैसे कि कंपेयर करने में NLU's के भी, अगर कंपैरिजन में NLU's के बाद यही जो दो टॉप कॉलेज है इंडिया में यही अच्छे आते हैं सर, तो इसीलिए प्रिफर किया है। If I'm talking about the guidance, okay, guidance from the faculty, from the manual team, सर गाइडेंस how? बहुत सर हेल्पफुल था सर, जैसे कि जो कमेंट सेक्शन में चाहे जहाँ भी हो, चाहे डाउट पूछते थे, चाहे सोशल जो कनेक्शन जो साइट है सर, वहाँ पे डाउट पूछने पर तुरंत क्लियर हो जाते थे सर, हेल्पफुल था सर बहुत। Okay. So basically now आप ऐसा सोच रहे हो कि yes, जो मेरा ड्रीम कॉलेज था वो मुझे मिल चुका है, राइट? यस सर, वो तो वही उम्मीद है। सो फाइनली क्रॉस द फर्स्ट स्टेप ऑफ योर ड्रीम कि भाई अभी लॉयर बनना है, तो जीएलसी में तो आ ही चुका हूं, बस अब यस जीएलसी सर, में एडमिशन, बस कैप राउंड के प्रोसेस में कोई दिक्कत नहीं है, राइट? यू गेट एवरीथिंग, राइट? भी आप कैप, वीडियोस देखे, जो भी यस आप सर, जैसे कह रहे हो कि कमेंट सेक्शन में जो डाउट्स थे वीडियोस आपने यस देखे ही सर। है, सर सो यू गॉट एवरीथिंग, राइट? एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि सर कैप राउंड प्रोसेस में मतलब बहुत दिक्कत आती है, लेकिन जितने भी मैनर एजुकेशन के मैंने वीडियोस देखे, और मैक्सिमम यहाँ से कैप राउंड के प्रोसेस में बहुत हेल्प मिली, क्योंकि बहुत थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, तो इससे आप लोग ने कैप राउंड रिलेटेड कई वीडियोस किए थे सर, उससे बहुत सारे डाउट सॉल्व हुए थे, उसके लिए थैंक यू सर। ओके ओके एंड ऑब्वियसली आप स्टूडेंट हो, यू शुड गेट कंप्लीट गाइडेंस फ्रॉम आवर टीम, राइट? फ्रॉम द एडमिशन, ऑल द स्ट्रेटेजी पार्ट, चाहे पेपर पैटर्न चेंज हो चुका हो, जैसे कि पेपर पैटर्न अभी चेंज हुआ था रिसेंटली, राइट? सो पेपर पैटर्न यस पहले सर, ओल्ड पैटर्न था, जंबल पैटर्न में चेंज यस हो गया, तो यस आपको वो भी मिला, यस सर, राइट? एंड डेफिनेटली व्हाई नॉट कैप राउंड? ओके, सो वंस यस स्टूडेंट सर, एडमिटेड एट द मैनुअल एजुकेशन, दैट मीन्स इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसको उसका ड्रीम कॉलेज मिलना चाहिए. यस सर, कंप्लीट कैप प्रोसेस जो है उसके बाद भी जब तक सीट ना मिले तब तक तो हमारी बॉन्डिंग होनी चाहिए, राइट?
यस सो फाइनली बहुत खुश हो कि हाँ भाई जीएलसी मिल चुकी है. ओके एंड व्हाट विल बी मैसेज फ्रॉम योर साइड टू ऑल अदर स्टूडेंट जो एमएच लॉ सिटी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ऐसे प्रिपरेशन करना चाहिए, आपकी सबसे मोटिवेशन? सर मैसेज तो यही रहेगा कि अपने ड्रीम कॉलेज को माइंड में रख के और जो मोटिवेशन उससे मिलता है सर, वो सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है. ड्रीम कॉलेज एक बार मिल जाए एक कैरियर का एक रास्ता खुल जाता है और सही गाइडेंस मिल जाए ऊपर से तो और अच्छा होता है. मेहनत करनी है सर खुद से, तो उसका कोई सर हार्डवर्क का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, ये भी एक बहुत बड़ी बात है. और ऊपर से गाइडेंस अच्छा मिले तो जरूर आदमी अचीव कर सकता है. Definitely guys, hard work इसका कोई substitute नहीं है. The most important line guys, hard work के लिए कोई substitute नहीं है unless and until जब तक आप hard work के लिए ready ना हो. आप hard work करोगे definitely you will get everything and for the guidance you can call on our respective numbers, you will find every details. Yes guys, so one of preparation for MS Law CET or other law entrance exams, so you can call on our board line number. Even classroom coaching हमने start कर दी है, so online preparation से अब डर लगता है guys. Classroom coaching आप start कर सकते हो at Mumbai, so call on our respective number Borivali Dadar and Vasai Center and you can book your seat. Okay, so today we talk with the Ritwij Ranjan. He got 120 marks out of 150 and final message from the Ritwij Ranjan for all MS Law CET students. Okay, final message वही है. गाइडेंस अच्छा मिले और अच्छा आदमी हार्डवर्क करे मोटिवेशन के साथ तो जरूर सर ड्रीम अपना अचीव होना. सो मेनी मेनी विशेस फ्रॉम द मैनुअल टीम टू यू एंड कांग्रेचुलेशंस सर.